बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शुरू करेंगे पेज नंबर 59 से, रफा उल फेल उल मुजारे। फेल मुजारे की रफा की हालत हम सीखेंगे कि फेल मुजारे मरफू कब होता है, यानी कि उस फेल मुजारे के ऊपर दम्मा कब आती है। ये आपको पता है कब आती है फेल मुजारे के ऊपर दम्मा, कुछ पता है आपको? मुझे हाँ सफिया, फेल मजारे का रफा कब आती चलिए फ्रीदा साहब, अगर आपको पता है तो आप जवाब दे दें। फेल मजारे की तरफ की हालत रिमेम्बर। है सिवाय राजस्थान के और अलिफ रूल नून। ये है कि फेल मुजारे के ऊपर हमेशा दम्मा आती है। अगर दम्मा ना हो, यानी कि फतह हो, कसरा हो, या सुकून हो, या कुछ और हरकत हो, तो हमारे पास उसकी रीजन होनी चाहिए। अगर रीजन ना हो तो हम दम्मा लगा देते हैं फेल मुजारे के आखिर पे। ओके, तो अच्छा यहाँ पे बस हम ये चीज़ सीखेंगे कि जब हमारे पास कोई रीजन नहीं थी कोई और हरकत लगाने की, तो हमने मजबूरन फिर आखिर में दम्मा लगा दिया। तो ये फेल मुजारे की आखिरी हालत होती है, यही है कि उसके आखिर में दम्मा होता है। तो अब आप मिसालें पढ़ें। तसीरुल हमामतु तसीरुल हमामतु तो उड़ना होता उड़ना, है, उड़ना ठीक और है। हमामतु कबूतर। हमामा कबूतर, ठीक हो गया, जब कबूतर उड़ता है या ठीक है। मुसाफिर लौटता है, तसीरु ठीक है, सुबह बादल चलते हैं, ठीक, यसिलुल मकरू बारिश बरसती है, उबारू यसूरू बेल। यसूरु उठता है, अलगुबारु गर्दोगबार उठता है। कुफार उठता है, यसूरुल बारू कुफार उठता है, या कुमुल काजी काजी हुक्म देता है। ठीक हो गया। फरीदा साहबा, आपको नजर आ रही है? नो चलो फिर, खैर ओके, नेक्स्ट बात शुरू करें सफिया फिर। अच्छा, इसमें वो बुक में है या वो ग्रामर बुक में? ये एक और बुक है, ये भी आपको इंशाल्लाह सेंड कर देंगे। सफिया आप ये वाली बुक अच्छा इनको सेंड कर देना। और आपके पास सफिया ये इंग्लिश की बुक है, दुरुस्तुल लुगत अल-अरबिया की? ठीक सर, हाँ, तो वो भी इनको फरीदा साहब को सेंड कर देना व्हाट्सएप पे। नंबर है ना आपके पास इनका? जी सर। बस ठीक है, आप इनको ये सारी किताबें सेंड कर देना, फिर ये भी दुरुस्त कल से की हमारे साथ ज्वाइन कर लें। दुरुस्तुल लुगत अल-अरबिया का जो दूसरा जुज है वो सेंड करना है, उसकी की बुक सेंड करनी है, और ये जो अभी हम पढ़ रहे हैं किताब नावल वाजे, ये भी सेंड कर देना। अब आगे बात शुरू करें। الأفعال في الأمثلة المتقدمة كلها أفعال مضارعة، پیچھے گزرے ہوئے مثالوں میں جو فعل ہیں وہ تمام فعل مضارع ہیں، أفعال مضارعة ہیں. وإذا تأملنا أواخرها وجدناها مرفوعة، اور جب ہم نے غور کیا اس کے آخر پر ہم نے اس کو پایا مرفوع. فما سبب رفع رف مرفوع ہونے کا کیا سبب ہے؟ السبب ان هذه الافعال، سبب یہ ہے کہ یہ جو فعل ہے لم يتقدمها شيء، نہیں ہے اس کے آگے کچھ بھی، من الادوات التي توجب نصبها، وہ جس سے نصب واجب ہوتا ہے، ٹھیک ہے، او جیبو جزمہا، یا پھر وہ حروف جن سے یا وہ جن سے جزم یا سکون واجب آتا ہے.
وَلِذَلِكَ صَفَّعَتْ، اسی طرح یہ مرفوع ہے. ٹھیک ہے. فَخُلُّهَا مِنْ أَدْوَاتِ النَّسْبِ وَأَدْوَاتِ الْجَزْمِ، فَخُلُّهَا مِنْ أَدْوَاتِ النَّسْبِ، الگ علیحدہ ہوئے یہ، یہ ان کو چھوٹ ہے، یہ علیحدہ ہیں، ان سے خالی ہیں. خلاص اردو میں لفظ ہوتا ہے خلاص، پایا ہوا انہوں نے، انہوں نے حرف نصب اور حرف جزم سے خلاص پایا ہوا ہے، اور یہ ان کے مرفوع ہونے کا سبب ہے. ٹھیک ہے. ادوات نصب اور ادوات جزم سے خالی ہیں اور ان کا سبب مرفوع ہے. القاعدة، يرفع الفعل المضارع إذا لم تسبقه أداة من أدوات النصب أو الجزم. في المضارع مرفوع ہوتا ہے جب لم تسبقه أداة، نہیں ہوتے اس سے پہلے أداة من أدوات النصب، حرف نصب یا پھر حرف جزم. تمرینات، اجن الافعال المضارعه المرفوعه في الجمل الاتيه وبين سبب رفعها. نشاندهی کریں فعل مضارع مرفوع في الجمل الاتيه، نیچے دیے گئے جملوں میں افعال مضارع مرفوع جو ہیں ان کی نشاندہی کریں. وَبَيِّن سَبَبَ رَفْعِهَا، اور ان کا مرفوع ہونے کا سبب واضح کریں. يَوَدُّ عَلِيٌّ أَنْ يَلْعَبَ بِالْكُرَةِ. يَوَدُّ عَلِيٌّ، علی چاہتا ہے انجل آبا بالکراتی، جسے علی پسند کرتا ہے وہ بال کے ساتھ کھیلے. علی پسند کرتا ہے وہ بال کے ساتھ کھیلے. اس میں یودو فعل مضارع مرفوع ہے، اور اس سے پہلے کوئی بھی حرف نصب ہو یا حرف جزم میں سے کوئی نہیں آیا اس وجہ سے. اور یہاں پہ اب فعل مضارع ہے، لیکن ان آنے کی وجہ سے یہ رفعی حال اور نصبی حال میں ہوگا. یشد الاطفال الحبل، مضبوطی سے پکڑا بچوں نے رسی کو. یشدو یہ کھینچا بھی کہتے ہیں، باندھنا بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یشدو فعل مضارع مرفوع، کیونکہ اس سے پہلے کوئی بھی حرف نصب یا جزم میں سے نہیں ہے حرف نصب. ذهبت الى الشجرة كي استظل بظلها. ذهبت في الماضي ہے، فعل ماضی ہے. استظل استظل کا مطلب ہوتا ہے پناہ حاصل کرنا. میں گیا درخت تاکہ میں پناہ حاصل کروں، بزلیہا اس کے سائے میں. ٹھیک ہے، میں اس کے سائے میں پناہ حاصل کروں. جی ذهبت فعل ماضی ہے، ماضی ہے، اس میں فعل مضارع مرفوع نہیں ہے. اوکے، تو اس میں کوئی ہے ہی نہیں فعل مضارع مرفوع، تو ہم کوئی جواب بھی نہیں لکھیں گے، خالی چھوڑ دیں گے. اوکے، اس میں فعل مضارع منصوب ہے لیکن ہم نے وہ لکھنا نہیں ہے، چھوڑ دینا. استور یحرس
अर्ज़ा अस्तौरु यहफ़िज़ अर्ज़ा बैल खेती बाड़ी करता है, जमीन हल चलाता है, बैल हाल घर चलाता है इसमें। चलाता ठीक है, है, यहफ़िज़ यहफ़िज़ फ़ैल मुज़ारे मरफू है, इससे पहले हुरूफ़ पे जज़्म या नसब नहीं चाहते थे। अल-कल्बु यहरुसु यहरुसुल मनाज़िला वल मज़ारी, अल-कल्बु कुत्ता यहरुसु चौकी देता है, ठीक है, चौकीदारी करता है घरों की और और खेतों की खेतों की या फार्म की। ठीक हो गया। यहरुसु फेल मुजारे मरफू है, क्योंकि इससे पहले हुरूफे जज़्म और नसब में से कोई नहीं आया। अलैका अन तस्मा अन नसीहता, लाजिम है कि तुम सुनो नसीहत खैर खोई की बात। ठीक है, लाज तुम्हारे लिए जरूरी है कि तुम नसीहत सुनो। ठीक हो गया। इसमें भी सिर्फ फिल्म सारे हैं, लेकिन उसमें अन आ गया, अंतस ना आ। अच्छा, यानी कि फेल मुज़ारे मरफू इसमें नहीं है। ठीक है, अहिबुल वलद लजी यहरिसु अला नजाफत नजाफती सियाबी, लड़का पसंद करता है कि वो यहरिसु पहने। मैं उस लड़के यह को पसंद करता हूँ। उहिबुल वलद वलदा, मैं पसंद करता हूँ लड़के को, अल्लज़ी जो यह रिसु या रिसु, ये हिर्स वाला अंदाज है ना, तो इसका वो मतलब है केयर करता है, जो केयर करता है अपने कपड़ों के साफ होने की, जो फिक्र करता है अपने कपड़ों के साफ होने की। ये सफाई पसंद लड़का। यह रसूल फिल मुजारे मरफू है। अकरल कसीरु युक्सिदुल ना जाता, नहीं जाता ज्यादा खाना मैदा खराब करता है, पेट खराब करता है। ठीक युक्सिदु इसमें है फिल मुजारे मरफू। है, تسقط أوراق الأشجار في الخريف، خزاں کے موسم میں درختوں کے پتے گرتے ہیں۔ ठीक है। تسقط فعل مضارع مرفوع، يستفيد الإنسان من قراءة كتبي، إنسان إنسان يستفيد الإنسان من قراءة الكتب، يستفيد في المزارع مرفوع، इंसान फायदा उठाता है किताबों की रीडिंग से। ठीक है, नेक्स्ट। أتمم الجمل الآتية بوضع فعل مضارع مرفوع في الأمكنة الخالية، مكمل كيجيه نيچے دیے گئے جملوں کو فعل مضارع مرفوع خالی جگہ میں رکھ کر۔ الفلاح يزرع القطن، ठीक है, किसान कपास काश्त करता है किसान, कॉटन काश्त करता है, कपास काश्त करता है। ठीक है, القط يأكل النباتات،
नहीं, या कुलुल फारत। ठीक है, या कुलुल फारता सही हो गया। अल इज आविज़ू होता है वैसे लफ्ज़, या आवज़ू होता है। इन्होंने अलिफ के नीचे कसर लिखा, वैसे गलती होगी इनसे। अल आवज़ू मैंने तो पढ़ा है, बतख। अविज़ू यस यस हबु फिन क्या क्या है? तैरती है सर, यस यस बहु फिन्नहरी। ठीक है, हबु यस बहु फिन आशीन अल किया रिबास अल वज़ू है, अल ई वज़ू। ठीक है। अल बुस्तानी ये जो होता है गार्डनर, माली। माली करते हैं दरख्त के साथ अल माली क्या करता है? दरख्त की कांट छांट करता है, यानी कि उसकी थोड़ी बहुत तो ना किसी कटिंग वगैरह करते हैं, जो फालतू टहनियाँ वगैरह होती हैं दरख्त की। अलबुस्तानियु युहज़्ज़िबु शजरा, जो माली है वो दरख्त की कांट जांट करता है, ट्रिमिंग करता है दरख्त की। ओके, वर्ड क्या होगा? अल्बुस्तानी शू युहज़्ज़िबु। युहज़्ज़िबुहा यस, या हा जाल बा युहज़्ज़िबु। शजरा अल्बुस्तानी शजरा नजर नेक्स्ट नजर नहीं आ रहा। नहीं आ रहा। फविन खमसा जुमलिन तब्तदीउ कुल्लु वाहिदतिन मिन्हा बिफेलिन मुजारिन मरफूइन। पांच जुमले बनाए जो वो शुरू ही में आपने उनमें से छोड़ हर शुरू होता हो दिया, पांच जुमले आपने जिसमें छोड़ दिए ना। अल हलाकू, इसके साथ क्या आएगा? ठीक है सर। अल हलाकू है वो जो बाल काटने वाला होता है वो सर। आई सराय अल हलाकू यक शारा यह लिखो होता है बालों के लिए, यह लिखो शाहरा, यह लिखो शाहरा। الحلاق يحلق الشعر الحلاق يحلق الشهر تاجر يعمر البن बेचता है कॉफी। बेचता है यस, सर। बेचता है कॉफी को। ताजिरु यबीयू बेचना होता है, यबी यबीयू। यबी ताजिरु यबी उन बुनना ओके,
करना। शो नहीं हो रहा। जर्रा कहते हैं जार है ना, जिसके अंदर चीजें ना बंदा डालता है, जार बोतल सी होती है शीशे की जार, उसको हम जर्रा कहते हैं। ठीक है, रखती है। रहता और रहता सही हो गया। अलवलदु उठता है, लड़का सुबह सवेरे उठता है। अलवलदु खरीदना आसान है, अलवलदु बिस्बाहा। यश्तरी मिसबाहा। ठीक हो गया। क्या था? या अगर जलाना चाहती अलवलदु हैं तो कहते हैं, अगर जलाना चाहती हैं तो कहते हैं यत्फी, अलवलदु यत्फिल मिसबाहा। अच्छा, ये मिसाह है। ठीक है सर, लैंप चिराग। मिसाह। ठीक है। अल-खादिमु यदउ अल-माइदा, तज़ाउ अल-माइदा, बल्कि खादिमों की तरफ। अल-खादिमु यदउ अल-माइदा। अल-बिन्तु तशम्मुल वर्दता। ठीक है जी। आगे तीसरा सवाल है, कौन खमसा जुमल इन तब तदी वो कुल्लू वाहिदत मिन्हा बिफेल इन मुजार इन मरफू। पांच जुमले बनाए जो शुरू होते हो उनमें से हर एक फेल मुजार मरफू से, फिर आपने बनाने हैं कौन खमसा जुमल इन तब तदी हो नहीं यतवसत वो कुल्ल मिन हा फेल मुजार मरफू। पांच ऐसे जुमले बनाने हैं जिनके दरमियान में फेल मुजार मरफू हो, यानी जुमले इस्मिया एक्सम का आपने बनाने के शुरू में उनके इसम हो फिर बाद में फेल मुजारिब हो। ठीक है जी। ओके, ये आपको बोल के आपने कल के जी होमवर्क ग्रुप में सेंड करने में चेक कर लूँगा। अगला सवाल पढ़ें। सर, नजर नहीं आ आइए मैं पढ़ देता हूँ। आइए मिन अफ़ाल मुज़ारियात अल-मरफूअत वल-मंसूबत वल-मज़ज़ूमत बिल-इबारात। हो। वो आपके नेट का इशू है ना, नेट आप डेटा कनेक्शन पर इस्तेमाल कर रही हैं या वाईफाई इस्तेमाल कर रही कितनी हैं, कितनी स्पीड लिखी हुई आ रही है। है? स्पीड की नहीं लिखी हुई आ रही है। ट्वेंटी थ्री, अब 23 है। हाँ 23 पे तो फिर यही ट्वेंटी कुछ होता है ना, कम से कम 7500 तक हो फिर स्पीड सही होती है। 25 पे मसला रहेगा। अभी आया भी नहीं शो हो रहा। अजिनल अफ़ाली मुज़ारियातल मस्नूआता निशानदेही करें। फिर मुजारे मस्तू की वल मंसूबता और मंसूब वल मज़्ज़ूमता और सुकून की। फिर इबारत आती थी नीचे दिए गए इबारत में। यहरुसुल फल्लाहु अर्जहु कबल ज़र एहा। यहरुसुल फल्लाहु फल चलाता है किसान अर्जहु अपनी जमीन पर कबल ज़र एहा, उसको काश करने से पहले कई ताके तशक को। शक्का को ताकि वो फट जाए, यानी कि खुल जाए अच्छी तरह, वो होते ना फट जाए जमीन तक, फट कर नरम सी हो जाए। लफ्ज आपने सुना होगा वो फट शक्का, जाए शक्का या मारा छोड़ रहे।
नेक्स्ट तो यहरसू फेल मुजारे हैं और मरफू है। और ठीक है, चलिए हाँ, कई पे शक का क्या होगा? तशक्कु फेल मुजारे मरफू है। ठीक, मरफू वलिकै यदखुलुल माउ वल हवाउ फी बातिनिहा। यदखुला की वजह से, यदखुला बस यहाँ कई की वजह से तो तशक्कु का भी होगा ना। बिल्कुल, तशक्क का ही फिर सही बात है आपकी, कई तशक्क इसे बाकी यहाँ पे कई भी था, मैंने ध्यान फिर मुजारे मंसूब हो गया और कई वाली यद खुला। यहाँ पे, और ये कि दाखिल हो माऊ पानी वल हवाऊ और हवा की बात यहाँ अंदर उसके अंदर यद फिर खोला कई वजह से। फिर मुझे मंसूब है यद खोला और कई की वजह से वो। वैसा लम यफ़अल ज़ालिका, और जब इस तरह नहीं और अगर करता, वो ऐसा ना करे, और अगर वो ऐसा ना करे, लम यफ़अल हर्फ़े लम हर्फ़े जज़्म है, इस वजह से उसने यफ़अल को मज़्ज़ूम कर दिया। ठीक फ़इन्नल है, माआ यक़िफ़ फ़इन्नल माआ यक़िफ़ यकिफ होगा। फाइनल मा यकिफ यकीफू आला यकीफू इन्ना की वजह इन्ना का यकीफू पे असर नहीं पड़ता, इन्ना का असर माँ के ऊपर हो गया और उसका असर खत्म हो गया बस। से। ठीक है, यकीफ आला सत सत ही हाँ। और अगर पानी खड़ा रहा तो उसकी फिर सतह पानी पर, खड़ा रह जाता या रहता है उसकी जमीन पे, अगर वो ऐसा ना करे तो पानी खड़ा रहेगा उसकी जमीन पर, यानी कि सतह के ऊपर ही रहेगा, अंदर नहीं जाएगा। पानी उसकी सतह पर खड़ा रहेगा। व यमुर हवाओं, और हवा गुजरती रहेगी, मिन गैरी इसके अलावा, अयन होजा इला आमा हा। गैरी आयन फुजा अंजा आमा की, हाँ उसकी गहराइयों को फायदा दिए बगैर, गैर का मतलब है यहाँ पे बगैर वो हवा गुजर जाएगी। ज्ञान इला आमा की हा, उसकी गहराइयों को फायदा दिए बगैर। आमा की हा गहराइयों, वे وبذلك इसमें تقل वो ولا यमुर्शु फेल मुजारे मरफू, और यन फुजू आया भी यन फुजा होगा, अन की वजह से यन फुजा, ये फेल मुजारे मंसूब। ठीक وبذلك हो। تقل غلتها, और इसी तरह تقل غلتها का जो अनाज है वो कम हो हो जाएगा, जाएगा। इसमें तकिलु फेल मुजारे हो जाता है, अगर फेल मुजारे है तो हो जाएगा तकिलो फिर तकिलु मुजारे माने। नेक्स्ट। अनाज कम हो जाएगा। और यज़हबु तअब्बुल आमिलैनि फीहा सदन सदन, वयज़हबु और जाता है तअब्बु थक आमिलैनि ताबो काम मेहनत मेहनत और वर्कर्स की मेहनत जो उसमें थी वो सारी सदन ज़ाया हो जाएगी, सारी ज़ाया हो जाएगी, जो वर्कर्स की मेहनत है वो सब ज़ाया हो जाएगी। ओके
जी सर, या जब सर फिर यहाँ मज़ारे मरफू है, कोई समझ नहीं आ रही मुझे आपकी आवाज़ की। एक लफ्ज़ सुनाई दे रहा है और एक सुनाई नहीं दे रहा, मैं अंदाजे से आपसे बात कर रहा हूँ। साबुल आ मिले ही नहीं। यहाँ पे आपने कहा वयसहबु, तो इसके मायने क्या होंगे? साबुल आ मिले ही नहीं फीहा सदन। यज़हबु का मतलब है चली जाएगी, ताबू का मतलब है मेहनत, अल आमिलीना वर्कर्स की, ताबुल आमिलीना वर्कर की मेहनत, यज़हबु चली जाएगी, फीहा जो उन्होंने उसमें की थी, किसमें की थी, फीहा से मुराद है जो खेत है जहाँ हल चलाने की बात हो रही है, उसमें जो उनकी मेहनत थी वो सदन रायगां जाएगी, ज़ाया हो जाएगी, वर्कर की मेहनत जो उन्होंने उसके अंदर की थी वो रायगां हो जाएगी, ठीक रायगां जाएगी। ठीक है जी, तमरीन फिल ठीक है सर। इंशाई कंस्ट्रक्शन की एक्सरसाइजेज हैं, कौन खमसा जुमल इन फी मौजूहा शम्स, सूरज के मौजू पे आपने 5 जुमले बनाने हैं, फी कुल्ली वाहिदत मिनहा फी मुजारी उन मरफू, उन सब में जो फेल मुजारे है वो मरफू होना चाहिए, इसी तरह सड़क पर आपने 5 जुमले बनाने फेल मुजारे मरफू होना चाहिए, बारिश पे 5 जुमले बनाने फेल मुजारे मरफू होना चाहिए। तमरीन फिल एराबी, एराब की मशकें हैं, नमूज़ज मुसाल है, या कुलु सालबु दजाजा, आपको मतलब पता ही है इसका कि लोमड़ी मुर्गी खाती है, ये बाकी बस इनको ठीक ही है। ये नाम तिफलू बच्चा सो रहा है, या रसूल खफीरुल मनाजिरू, इसका क्या मतलब है या रसूल खफीरू? यहरसू खसीरू सर, यहरसू तो घंटी बजाना होता है। या रसूल का मतलब है हिफाजत करता है, खफीर का मतलब होता है चौकीदार, गार्ड, वॉचमैन, मनाजिर घरों की, जो वॉचमैन है जो चौकीदार है घरों की हिफाजत करता है। ठीक है, ठीक है जी सर। युहिब्बुल वलदु अन यलबा, लड़का पसंद करता है कि वो खेले। बाकी आपको पता है या रसूल फेल मुजारे मरफू है, युहिब्बु फेल मुजारे मरफू है, वलदु खफीरु तिफलु फाइल मरफू है, ठीक है मनाजिला मफूल भी है मनसूब है, यल अबा फिल मुजारे मनसूब है, अन की वजह से चीज़ें आपको पता है। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह खाना व खवाती हम शुरू करेंगे, कुछ सवाल है तो पूछ लें आप दोनों।